दोस्तों मैं आपका दोस्त आपकी सेवा में फिर एक नई जानकारी को लेकर हाजिर हुआ। आज हम बात करेंगे दोस्तों चिलगोजा के बारे में। क्या आपने चिलगोजा का नाम सुना है? शायद नहीं सुना होगा, क्योंकि बहुत कम लोगों को ये पता है कि चिलगोजा क्या होता है, चिलगोजा खाने के फ़ायदे क्या हैं, चिलगोजा का उपयोग कैसे किया जाता है। अगर सचमुच आपको चिलगोजा के फ़ायदों के बारे में जानकारी नहीं है तो ये जानकारी आपके लिए बहुत ज़रूरी है। अगर आप जानते हैं कि किस काम में चिलगोजा का इस्तेमाल किया जाता है तो भी ये जानकारी आपके लिए महत्वपूर्ण है, क्योंकि आपको चिलगोजा से होने वाले एक दो फायदों की जानकारी होगी, लेकिन सच ये है कि चिलगोजा खाने के अनेकों फायदे हैं। दोस्तों चिलगोजा पिस्ता बादाम की तरह एक ड्राई फ्रूट है। आयुर्वेद के अनुसार चिलगोजा एक बहुगुणी औषधि है। चिलगोजा के सेवन से एक दो नहीं बल्कि कई बीमारियों का इलाज किया जा सकता है। तो चलिए जानते हैं चिलगोजा खाने से होने वाले फायदों के बारे में। दोस्तों आप जो खाना खाते हैं उसे पचाने का काम पाचन तंत्र करता है। जब पाचन तंत्र स्वस्थ रहता है तो भोजन को सही से पचाता है, और इसी तरह पाचन तंत्र के बीमार हो जाने पर स्वास्थ्य पर बुरा प्रभाव पड़ता है। चिलगोजा खाने के फायदे इसमें भी हैं। पाचन क्रिया खराब होने पर चिलगोजा का सेवन करना चाहिए। इससे पाचन तंत्र स्वस्थ रहता है और सही तरह से काम करता है। दुनिया भर में दमा रोग से हजारों लोग ग्रस्त हैं और ये गंभीर रोग है। चिलगोजा की 5 से 10 ग्राम गिरी को पीस लें। इसमें शहद मिलाकर सेवन करने से दमा में फ़ायदा होता है और इसे पीने से खांसी में भी आराम मिलता है। दोस्तों चिलगोजा का तेल लगाने से गठिया का दर्द ठीक हो जाता है। जहाँ भी जोड़ों में या घुटने में कहीं पर भी गठिया का दर्द है तो आप चिलगोजा का तेल का इस्तेमाल करें, इससे आपको आराम मिलेगा। शारीरिक कमजोरी की शिकायत है तो चिलगोजा का सेवन करें। बच्चे भी चिलगोजा का प्रयोग कर सकते हैं। चिलगोजा की गिरी का सेवन करने से हाथ पैर की कमजोरी दूर होती है और शरीर स्वस्थ रहता है। दोस्तों वर्तमान में कई लोग नपुंसकता और सेक्स संबंधी विकार से ग्रस्त हैं। अस्वस्थ जीवन शैली, अस्वस्थ आहार का सेवन या शरीर रोग कई कारण होते हैं जिसके कारण लोगों को ऐसी बीमारी हो जाती है। पतंजलि के अनुसार एक गिलास दूध में 5 से 10 ग्राम चिलगोजा गिरी का चूर्ण और मिश्री मिलाकर पीने से वीर्य संबंधी रोग दूर हो जाते हैं और वीर्य स्वस्थ होता है। चिलगोजा के सेवन से शरीर की कमजोरी दूर होती है, शरीर में उत्तेजना आती है, काम शक्ति यानी सेक्सुअल पावर बढ़ती है और वीर्य की बीमारी ठीक हो जाती है। दांत की बीमारी अगर है जो बहुत ही खतरनाक है, जिससे बहुत कमजोरी आती है शरीर में, 20 से 25 बीज की आपने गिरी लेनी है और दूध का सेवन करने से आपको लाभ होगा। जो लोग सेक्सुअल पावर या यौन शक्ति की कमी से परेशान रहते हैं वे चिलगोजा, बादाम, मुनक्का, छुहारा और अंजीर इनको मिलाकर आप दूध में पकाकर आप इसको पहले पका लेना दूध में, फिर दूध को ठंडा कर लेना, फिर मिश्री डालकर आपने इसका सेवन करना है। इससे आपका शरीर स्वस्थ होगा और काम शक्ति में बढ़ोतरी आएगी। तो दोस्तों ये थे चिलगोजा खाने के फ़ायदे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में लगे बेल आइकन को जरूर दबा देना, ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। अब अपने दोस्त को इजाज़त दीजिए, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद। Subscribers, thanks for the candy basket. Oh God, another jacket. My stocking's filled